भूल जाओ तत्वों को और इसका शुभारंभ करो पानी से। चुनो धरती को, फिर पहुंचो आग तक। यहाँ पहुंचकर आग को पहचानने से इनकार कर दो। नमस्कार साथियों, काव्य प्रसंग में आपका हार्दिक स्वागत। आज प्रस्तुत कर रहा हूँ अमेरिका के 17वें राजकवि यानी पोएट लॉरिएट विलियम स्टैनली मेरविन की कुछ कविताएं। इन कविताओं का अनुवाद यादवेंद्र ने किया है। पहली कविता शीर्षक है भाषा। आजकल हमारे इस्तेमाल में आ रहे अनेक शब्द ऐसे हैं जिन्हें हम दोबारा कभी प्रयोग में नहीं लाएंगे और न ही हम उन्हें कभी पूरी तरह से विस्मृत ही कर पाएंगे। हमें उनकी दरकार है, किसी चित्र के पृष्ठभाग की तरह। जैसे हमारे शरीर में हो मज्जा और रंग जीवित रहें हमारी रगों के अंदर। हम अपनी निद्रा का चिराग जलाकर रखते हैं उनकी राहों के बीचों बीच, जिससे ये सुनिश्चित कर पाएं कि वे हाजिर हो जाएंगे जब तामील होगी गवाहों की, थरथराते हुए ही सही। हमें जब दफन किया जाएगा उन पर भी हमारे साथ ही डाली जाएगी मिट्टी, और वे फिर से उठ खड़े होंगे जब उठेंगे बाकी सब के सब। जब उठेंगे बाकी सब के सब। कविता का शीर्षक है अभ्यास। सबसे पहले ये भूल जाओ 1 घंटे के लिए कि समय क्या हुआ है। सबसे पहले यह भूल जाओ 1 घंटे के लिए कि समय क्या हुआ है, और इसका अभ्यास शुरू करो हर दिन। इसके बाद ये भूलो कि कौन सा दिन है। इसका अभ्यास करते रहो हफ्ता भर। इसके पश्चात यह भी स्मृति से निकाल दो कि विराजमान हो किस देश में। लोगों के साथ मिलकर इसका भी रियाज करो हफ्ता भर। फिर इन सब को एक साथ जोड़कर दोहराते जाओ 1 हफ्ता, बीच बीच में थोड़ा विराम दे देकर। जब यह लगे कि साध लिया तुमने ये सब, तो जोड़ना और घटाना भूल जाओ। मान लो इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ऐसे में जब 1 हफ्ता गुजर जाए तो कर डालो इस क्रम में उलटफेर। इस तरह तुम्हारी स्मृति से चुपके से फिसल जाएगी गिनती। भूल जाओ गिनती और इसकी शुरुआत अपनी उम्र से करो। उल्टी गिनती से करो, सम संख्याओं से करो, रोमन संख्याओं से करो, रोमन संख्याओं के भिन्नों से करो, पुराने पड़े कैलेंडरों से करो, प्राचीन वर्णमालाओं की ओर लौटो। वर्णमालाओं तक लौटो तब तक जब तक क्रमवार लगने न लगे सब कुछ सहज पहले जैसा। भूल जाओ तत्वों को। भूल जाओ तत्वों को और इसका शुभारंभ करो पानी से। इसके बाद चुनो धरती को, फिर पहुंचो आग तक, और यहां पहुंचकर आग को पहचानने से इनकार कर दो। और
यहां पहुंचकर आग को पहचानने से इनकार कर लो। कविता का शीर्षक है भूली बिसरी भाषा। वाक्यों को पीछे छोड़ आगे बढ़ चुकी सांस अब दोबारा कभी नहीं लौटेगी। वाक्यों को पीछे छोड़ आगे बढ़ चुकी सांस अब दोबारा कभी नहीं लौटेगी। फिर भी बड़े बूढ़े उन बातों को याद करते ही हैं जिन्हें कह डालने की इच्छा घुमड़ती रहती है उनके मन में साल दर साल लगातार। हालांकि वे अब भांप गए हैं कि लोग उन विस्मृत वस्तुओं का शायद ही यकीन करेंगे और उन बचे खुचे शब्दों से जुड़ी तमाम वस्तुएं बाती लेकर ढूंढें तो भी मिलेंगी कहां। जैसे कोहरे में किसी अभिशप्त वृक्ष से सटकर खड़े होने की संज्ञा या कि मैं के लिए क्रिया। बच्चे उन मुहावरों को अब कभी नहीं दोहरा पाएंगे जिन्हें बोलते बतियाते गुजर गए उनके माँ बाप घड़ी घड़ी दिन रात। जाने किसने उन्हें घुट्टी पिला दी कि हर बात को नए ढंग से कहने में ही बेहतरी है आजकल, और इसी तरह उन्हें मिलेगी प्रशंसा और प्रसिद्धि सुदूर देशों में। जिन्हें कुछ पता ही नहीं हमारी चीजों के बारे में, ऐसे में उनसे भला क्या ही कह पाएंगे हम। दरअसल हमें गलत और काला समझती हैं नए आकाओं की शातिर निगाहें। दरअसल हमें गलत और काला समझती हैं नए आकाओं की शातिर निगाहें। कुछ समझ नहीं आता क्या क्या बकता रहता है उनका रेडियो। जब कभी दरवाजे पर होती है कोई आहट, जब कभी दरवाजे पर होती है कोई आहट, सामने खड़ा मिलता है कोई न कोई अचीन्हा। सब जगह कोनों अंतरों में जहां तैरते होते थे हजार हजार चीजों के नाम, अब पसर गई है झूठ की काली सी चादर। जहां तैरते होते थे हजार हजार चीजों के नाम, अब पसर गई है झूठ की काली सी चादर। कोई भी तो नहीं है यहाँ जिसने अपनी आंखों होता देखा यह सब बदलते हुए। कोई भी तो नहीं है यहाँ जिसने अपनी आंखों देखा यह सब बदलते हुए। ना ही आता है याद किसी को कोई खास वाकया। शब्दों को निर्मित ही इसलिए किया गया था कि बताएं हमें संभावित परिवर्तनों के बारे में तफसील से। देखो यहीं होंगे जरूर किसी कोने में पड़े हुए वो पंख जिन्हें विलुप्त घोषित किया जा चुका, और यहीं तो होंगी कहीं, और यहीं तो कहीं होंगी हमारी खूब जानी पहचानी हुई वो मूसलाधार बारिश। और यहीं तो कहीं होगी हमारी खूब जानी पहचानी वो मूसलाधार बारिश। विलियम स्टैनली मेरविन, अनुवाद यादवेंद्र। बहुत बहुत शुक्रिया मित्रों। फिर मिलते हैं किसी और कवि की कुछ और कविताओं के साथ। इजाजत दीजिए। धन्यवाद।